हेलो फ्रेंड्स, टॉफीदा जीएसडी चैनल में मैं सिद्धार्थ फिर से एक संडे को आप लोगों को संडे मार्केट में वेलकम करता हूं। हर संडे की तरह आज भी मैं आ गया हूं इस मार्केट में। आप लोग मेरे पीछे का जमावड़ा देख सकते हो। आज मौसम बहुत ठंड है, इसलिए भीड़ आपको थोड़ा सा फीका नज़र आएगा। चलिए मार्केट में चलते हैं और देखते हैं आप लोगों को आज मैं क्या क्या दिखा पाता हूँ। तो वीडियो शुरू करते हैं।
उम्मीद करता हूँ आज जो संडे मार्केट का नज़ारा इस वीडियो के जरिए आप लोगों के सामने रखा, आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना, और मेरे चैनल अगर पहली बार विजिट किया तो इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगले संडे को ठीक इसी जगह पर। तब तक के लिए बाय।